गाइस जैसे से लोग तो आलू बम से उड़वा देना चाहिए। आखिर क्यों ये सिक्योरिटी गार्ड इस बेचारी नौकरानी पर गंदी नजर डालने लगता है। और दोस्तों यहाँ तक कि इस बेचारी के पास अगर इसकी कमर छू लेता है और जिसके कुछ ही देर बाद दोस्तों वहाँ पे इन दोनों का मालकिनी भी पहुंच जाती है। बोलती है क्या हुआ। तभी दोस्तों ये सिक्योरिटी गार्ड बोलता है कि मैडम आपने जो बोले थे हरी सब्जी लाने के लिए मैंने ला दिया था, कहाँ पर रख दूं। दोस्तों हरी सब्जी रखने वाले जगह बता देती है। मालकिनी वहाँ पे चली जाती है और दोस्तों ये सिक्योरिटी गार्ड रख देती है सब्जी को। जिसके बाद दोस्तों सिक्योरिटी गार्ड भी वहाँ पर चली जाती है। जिसके अगले ही दिन दोस्तों मालकिनी किसी कामों से बाहर जा रही होती है। इस चीज में बहुत ही ज्यादा समय लग सकती है। तभी दोस्तों सिक्योरिटी गार्ड को बुलाकर सारा बात बता देती है कि मैं आज जा रहा हूँ बाहर, तुम घर का अच्छी तरीके से ख्याल रखना। मालकिनी वहाँ से चली जाती है। जिसके बाद दोस्तों ये सिक्योरिटी गार्ड तो बहुत ही ज्यादा गंदी गंदी कामों के बारे में सोचने लगती है, उस नौकरानी के बारे में। तभी दोस्तों ये सिक्योरिटी गार्ड वहाँ पर से नौकरानी के पास चली आती है और दोस्तों ये सिक्योरिटी गार्ड इस बेचारी लड़की के साथ बहुत ही ज्यादा गंदी गंदी सलूके करने लग गई थी। तभी दोस्तों ये सिक्योरिटी गार्ड इस लड़की को बेड पर लेटा देती है। लेटाने के बाद बटन खोल रही होती है अपने शर्ट की। शर्ट के बटन खोलने के बाद इस लड़की के साथ बलात्कार करने वाली होती है। तभी दोस्तों मालकिनी वहाँ पर पहुंच जाती है। ये फंस गया।